टोनी कबूतर अपनी मोमोनी चिड़िया के साथ रहता था। एक दिन टोनी कबूतर उड़कर जा रहा था, तभी उसने शानू चिड़िया को देखा। वह गोलगप्पे खा रही थी। टोनी, अरे शानू, क्या खा रही है? शानू, दिखाई नहीं देता, गोलगप्पे खा रही हूं। टोनी, वो तो मैं भी देख रहा हूं, लेकिन तू इतने गोलगप्पे अकेले खाने वाली है, क्या मुझे भी खिला ले? शानू, मुझे गोलगप्पे बहुत पसंद हैं, ये सब तो मैं चुटकी में सफाचट कर दूंगी, तू देखता रह। टोनी, लगता है तुझे गोलगप्पे बहुत पसंद हैं। सुन, तू मुझे बहुत अच्छी लगती है, मैं तुझसे शादी करना चाहता हूँ। एक बार तू शादी के लिए हाँ बोल दे, मैं तुझे रोज गोलगप्पे खिलाऊंगा। शानू, सच? अगर ऐसी बात है तो मैं तुझसे शादी करने के लिए तैयार हूँ। टोनी घराकर मौ को शानू से शादी करने की बात बताता है। उसकी मौत तुरंत शादी की तैयारियों में लग जाती है। कुछ दिन बाद टोनी और शानू की शादी हो जाती है। एक दिन टोनी कबूतर बाहर जा रहा था, तभी शानू चिड़िया उसके पास आती है। शानू, सुनो जी, आपने कहा था शादी के बाद रोज गोलगप्पे खिलाऊंगा। आज मेरा बड़ा मन कर रहा गोलगप्पे खाने का, आप मुझे भी साथ ले चलिए। टोनी, तू अभी नई नई आई है, कुछ दिन घर में रह कर्मों के साथ घर का काम कर, मैं तेरे लिए गोलगप्पे ले आऊंगा। शाम को टोनी गोलगप्पे ले आता है। टोनी, मौ कहाँ हो? देखो मैं सबके लिए क्या लाया हूँ। मोनी चिड़िया, अरे ये क्या उठा लाया तू? ये भी कोई खाने की चीज है? बेकार में पैसे बर्बाद कर दिए। टोनी, मौ खाकर तो देखो, शानू को गोलगप्पे बहुत पसंद हैं। मोनी, अच्छा तो अपनी बीबी के लिए लाया है, उसे ही खिला, मैं यह सब नहीं खाती, अभी से आदत बिगाड़ दे उसकी, उसे चटोरी बना दे, बाद में पता चलेगा। शानू यह सब सुन लेती है। शानू, मान जी, आपके बेटे से मैंने इसी शर्त पर शादी की थी कि वह मुझे रोज गोलगप्पे खिलाएगा। मोनी, क्यों रे नायालक, शादी के लिए कोई भी शर्त मान गया? कभी सोचा है इस चटोरी के शौक पूरे करने के लिए पैसा कहाँ से आएगा? टोनी, मौ तुम चिंता मत करो, मैं कभी कभी लाऊंगा, धीरे धीरे इसकी आदत छूट जाएगी। शानू, सुनो जी, मेरी आदत बदलने की कोशिश मत करना, आदत बदलनी है तो अपनी मौ की बदलो, खुद तो कुछ खाती नहीं, दूसरा खाए उससे भी इन्हें तकलीफ है। मोनी चिड़िया चुप रह जाती है, शानू सारे गोलगप्पे खा जाती है। इसी तरह समय बीत रहा था। एक दिन टोनी कबूतर शानू चिड़िया के लिए गोलगप्पे लेने गया, लेकिन उसे कहीं भी गोलगप्पे नहीं मिले, वह वापस आ गया। शानू, अरे आप खाली हाथ आ गए, गोलगप्पे कहाँ हैं? टोनी, आज सुबह से बारिश हो रही थी, इसलिए कहीं भी गोलगप्पे नहीं मिले। शानू, मैं सब बहाने समझती हूँ, तुम अपनी मौ के कहने में आकर मेरी आदत छुड़वाना चाहते हो, लेकिन मैं तुम्हारी बातों में आने वाली नहीं हूँ। मैं अभी नहर के पास वाली दुकान से गोलगप्पे खाकर आती हूँ। टोनी, अरे वह तो बहुत खराब गोलगप्पे बनाता है, उसके गोलगप्पे के पानी से बहुत से लोग बीमार पड़ चुके हैं। आज छोड़ दो, कल मैं तुम्हें बहुत अच्छे गोलगप्पे ला दूंगा। लेकिन शानू चिड़िया नहीं मानती और गोलगप्पे खाने चली जाती है। कुछ देर बाद शानू चिड़िया रोती हुई घर वापस आती है। शानू, हाय हाय, मर गई, मरे ने न जाने पानी में क्या मिला रखा था, मेरे पेट में बहुत दर्द हो रहा है। टोनी, मैंने तुम्हें मना किया था पर तुम नहीं मानी, उस चोर के गंदे पानी के गोलगप्पे खा लिए। मोनी, वाह री चटोरी, मेरी बातें बुरी लगती हैं पर अपने पेट का तो ख्याल रखती, अब 2 दिन तक भूखी मर, तभी तुझे आराम मिलेगा। शानू, मान जी, मुझे माफ कर दो, आज के बाद मैं इन चीजों को हाथ भी नहीं लगाऊंगी, बस आज मेरी जान बचा लो, पेट के दर्द से मेरा दम निकला जा रहा है। मोनी चिड़िया अपनी बहू शानू चिड़िया को दवाई देती है। कुछ समय बाद उसका दर्द बंद हो जाता है। उसके बाद वह सुधर जाती है और फिर कभी गोलगप्पे नहीं खाती।